ये बछड़ी को कौन सी बीमारी हो गई है और इसका इलाज क्या होना चाहिए। नमस्कार दोस्तों, आज है मेरा डेयरी फार्म शुरू करने का 45वां दिन। मैं दूध लेकर घर को आ रहा था, रास्ते में गांव के चाचू जी मिल गए। उन्होंने कहा मेरी गाय को जरा देखना, उसके मुंह में स्वेलिंग आ गई है। मैंने पहले एक डॉक्टर को दिखाया था, उसने कहा था कि ठीक खुद ब खुद हो जाएगी। बड़े दिन हो गए हैं लेकिन अभी ठीक नहीं हुई है। मैंने जब जाकर देखा तो स्वेलिंग काफी ज्यादा हार्ड थी। ये सिम्टम लगा मुझे एक बीमारी का, जिसका नाम है एक्टिनोमाइकोसिस, जो की एक बैक्टीरियल डिजीज है। इसके इलाज की अगर मैं बात करूँ तो इंजेक्शन DCR 5 ग्राम डेली 7 दिन तक, साथ में पोटासियम आयोडीन 10 ग्राम 10 दिन तक डेली। अगर आप किसी भी बीमारी का इलाज करवाते हैं तो लीवर टॉनिक जरूर देना चाहिए, क्योंकि एंटीबायोटिक इंजेक्शन लीवर को इफेक्ट करते हैं।